सभी भाइयों को नमस्कार। स्वागत है आपका गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन चैनल में। जो चैप्टर नंबर 17 था रोग, उसका जो है हम लोग प्रश्न उत्तर कर रहे हैं। ये प्रश्न उत्तर ऐसा है कि ये केवल मुख्य सेविका के लिए नहीं, इंडिया के किसी भी नॉन टेक एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी इम्पॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चनों का कलेक्शन है। चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं और जल्दी जल्दी जो है क्वेश्चनों को अटेंड कर लेते हैं। बस धैर्य बना के सुनना है आपको, ठीक है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही बेहतरीन ढंग से इसको जो है रखा गया है। चलिए शुरू करते हैं। पीला बुखार यानी कि पित्त ज्वर मुख्य रूप से इंसानों के बीच किससे फैलता है? जो पीला ज्वर होता है, पित्त ज्वर, मुख्य रूप से इंसानों के बीच किससे फैलता है? मादा मच्छर के काटने से, नर मच्छर के काटने से, पानी से या वायु से? जो 31 है उसका उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ए यानी कि मादा मच्छर के काटने से, ठीक है। तो पित्त ज्वर यानी कि येलो फीवर जो होता है एक संक्रामक तथा तीव्र रोग है। यह जो अचानक आरंभ होता है, इस रोग के कारण जो है सूक्ष्म विषाणु होते हैं जिसका फैलाव जो है मादा एडीज जाति के मच्छर द्वारा होता है, ठीक है। तो इसका उत्तर ए हो जाएगा, यानी कि मादा एडीज जाति की जो मच्छर होती है उसके काटने से ये रोग फैलता है, पित्त ज्वर यानी कि पीला ज्वर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 32 पे आते हैं। चमगादड़ निम्नलिखित में से किस रोग के रोगाणुओं के प्राकृतिक पोषक है? चमगादड़ जो होती है, निम्न में से जो नीचे दिया गया है, किस रोग के रोगाणुओं के प्राकृतिक पोषक है? डेंगू के, फाइलेरिया के, इबोला बुखार के या चिकनगुनिया के? जो 32 है उसका उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, ठीक है। किसका? इबोला बुखार का। तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। चमगादड़ या तथा बंदर इबोला बुखार के रोगाणुओं के क्या है? प्राकृतिक पोषक हैं। इबोला वायरस जनित अत्यंत घातक एवं संक्रामक रोग है। इबोला जो है वायरस जनित अत्यंत घातक एवं संक्रामक रोग है जिससे पीड़ित रोगी को अत्यंत तीव्र ज्वर तथा खून की उल्टी होती है। जिससे क्या होती है? पीड़ित रोगी को अत्यंत तीव्र ज्वर एवं खून की उल्टी होने लगती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 33 पे आते हैं। बहुत ही आसान प्रश्न लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये इंडिया का कोई ऐसा एग्जाम नहीं होगा जहाँ ये पूछा नहीं गया होगा किसी न किसी रूप में, ठीक है। ये बस इतना ही जान लीजिए इसको। विश्व एड्स दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो 1 दिसंबर को, 1 जनवरी को, 14 फरवरी को या 8 मार्च को। तो 33 का उसका उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि 1 दिसंबर को जो है विश्व एड्स दिवस हर साल मनाया जाता है। तो देख लेते हैं। जो एड्स एक विषाणु जनित रोग है। एड्स क्या है? विषाणु से होने वाला रोग है जिसका पूरा नाम क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशियंसी सिंड्रोम। पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशियंसी सिंड्रोम है। एड्स जो है HIV वायरस द्वारा होता है। इसका संक्रामक लैंगिक संपर्क से होता है। संक्रमण कैसे होता है? लैंगिक संपर्क से होता है। संक्रमित सुई के प्रयोग से होता है। रक्त द्वारा होता है। संक्रमित माता द्वारा भ्रूण में होता है। अगर माँ जो है संक्रमित है तो 66% चांस होते हैं कि जो है गर्भनाल के द्वारा बच्चे को भी मतलब क्या हो जा सकता है? एड्स हो सकता है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति की प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर हो जाती है। लोगों में इसके प्रति जागरूकता फैलाने हेतु प्रतिवर्ष 1 दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है, ठीक है। मतलब कि 1 दिसंबर को जो है एड्स दिवस मनाया जाता है। इसमें क्या होता है कि प्रतिरक्षा क्षमता यानी कि रोगों से लड़ने की जो है क्षमता क्या हो जाती है? कमजोर हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 34वां प्रश्न है, खसरा किसकी वजह से होता है? ठीक है, खसरा किसकी वजह से होता है? जीवाणु से होता है, वायरस से होता है, फंगस से होता है या चूहे से होता है? जो 34 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि वायरस से होता है, ठीक है। तो खसरा जो है वायरस जनित रोग है। इस रोग का कारक जो है मोरबिली विषाणु है। कौन है? मोरबिली विषाणु है। इस रोग में संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। क्या होता है? संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। यह विशेष रूप से बच्चों को अधिक प्रभावित करता है। इसमें त्वचा पर महीन दाने निकल जाते हैं, ठीक है। यह विशेष रूप से किससे प्रभावित होता है? बच्चों से प्रभावित विशेष रूप से बच्चों को अधिक प्रभावित करता है। और इसमें जो है त्वचा क्या होते हैं? महीन, त्वचा पे छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 35 पे आते हैं। जीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचालित होता है? जो जीका वायरस होता है वो किसके द्वारा मनुष्य में संचालित होता है? चूहा द्वारा, मच्छर द्वारा, झिंगुर द्वारा या खरगोश द्वारा? जो 35 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि मच्छर द्वारा, ठीक है। तो देख लीजिए इसके बारे में थोड़ा। जीका वायरस जो होता है एडीज मच्छरों के काटने से फैलने वाली बीमारी है। किससे फैलने वाली बीमारी है? एडीज मच्छरों के काटने से फैलने वाली बीमारी है जो डेंगू, मलेरिया,
चिकनगुनिया आदि के विषाणुओं का वाहक है। ठीक है, किसका वाहक है? डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया आदि विषाणुओं का वाहक है कौन? एडिज मच्छर। इस वायरस के कारण क्या होता है? अंधापन, लीवर से जुड़ी बीमारियां तथा गर्भवती स्त्रियों को प्रभावित होने वाले बच्चों के शरीर का विकास रुक जाता है। ठीक है, जो जीका वायरस होता है उससे क्या होता है कि जो मतलब अंधापन आ जाता है, लीवर की समस्या आती है, और गर्भवती महिला के जो अंदर बच्चा होता है उसका शरीर का विकास सही ढंग से नहीं हो पाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 36 पे आते हैं। HIV का पूर्ण रूप क्या है? ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी विक्टोरिया, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ह्यूमनो इम्यूनो डिफिशियंसी वर्चुअस या ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ठीक है, तो 36 का जो उत्तर होगा वो हो जाएगा डी, यानी कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। जो HIV का पूर्ण रूप क्या होता है? ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है। ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस यह एक रेट्रो वायरस है। यह वायरस इंसान में एड्स रोग का वाहक है। किसका वाहक है? एड्स रोग का वाहक है, जो मनुष्य के प्रतिरक्षा तंत्र को विफल कर देता है। प्रतिरक्षा तंत्र फिर बता रहा हूं कि रोगों से लड़ने की क्षमता। देखिए, जो भी टर्म समझ में ना आए उस चैप्टर प्लेलिस्ट में जाइए, उस चैप्टर को खोलिए, उसके हिसाब से, थंबनेल के हिसाब से आपको पूरा डिटेल जानकारी मिल जाएगी, और मैं गारंटी दे रहा हूँ कि समझ में आ जाएगा। ठीक है, वो टर्म, वो टॉपिक। क्वेश्चन संख्या 37 पर पहुंचते हैं। मवेशियों में मुख और पैरों के रोग किसके कारण होते हैं? मवेशियों में जो है मुख और पैरों का रोग होता है, किसके कारण होता है? कवक के द्वारा, पेनिसिलियम के द्वारा, विषाणु या जीवाणु। जो 37 है उसका उत्तर हो जाएगा आपका सी, यानी कि विषाणु द्वारा, यानी कि वायरस द्वारा। मवेशियों में मुख और पैरों के रोग जो है विषाणु के कारण होते हैं, यानी कि वायरस के कारण होते हैं। क्वेश्चन संख्या 38 पे आते हैं। एड्स एक का विषाणु किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? जो एड्स का विषाणु होता है वो किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? हीमोग्लोबिन को, रक्त में आरबीसी को, रक्त में टी कोशिका को, या मस्तिष्क में ग्रे कोशिका को? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो 38 का जो हो जाएगा सी हो जाएगा, यानी कि रक्त में टी कोशिका को यह प्रभावित करता है। जो एड्स का विषाणु होता है उसको देख लेते हैं। वो रक्त में उपस्थित टी कोशिका को प्रभावित करता है। इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति को की प्रतिरोधक क्षमता क्या हो जाती है? समाप्त हो जाती है। एड्स संक्रमित होने जाने पर HIV वायरस रक्त में मौजूद T4 लिम्फोसाइट की इंटरल्यूकिन बनाने की क्षमता को नष्ट कर देता है, जो कि वायरस के संक्रमण की सूचना देते हैं, जिसके कारण रोगों से मुकाबला करने वाला T8 और B लिम्फोसाइट को सूचना नहीं मिल पाती और संक्रमण पूरे शरीर में फैल जाता है। ठीक है, तो आप बस ये जानिए कि जो है रक्त में जो टी कोशिका है उसको नष्ट कर देता है, T4 लिम्फोसाइट की इंटरल्यूकिन बनाने की क्षमता को क्या कर देता है? ये नष्ट कर देता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन संख्या 39 पे आते हैं। HIV एड्स से पीड़ित लोगों के लिए किसने वायरल लोड टेस्ट लॉन्च किया? किसने वायरल लोड टेस्ट लॉन्च किया? डॉक्टर हर्षवर्धन ने, JP नड्डा ने, अश्विनी कुमार ने, या राजनाथ सिंह ने? जो 39 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि JP नड्डा ने। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री JP नड्डा ने HIV एड्स से पीड़ित लोगों के लिए वायरल लोड टेस्टिंग की शुरुआत की, जिससे यह पता चला सकेगा कि एड्स की दवा कितना असर हो रहा है। नड्डा ने बताया कि 12 लाख HIV संक्रमित और एड्स पीड़ितों को इससे लाभ मिल सकेगा। ठीक है, तो इन्होंने ये लॉन्च किया है वायरल लोड टेस्टिंग, JP नड्डा साहब ने। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 40 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल जनित नहीं है? कौन सा रोग है जो जल से नहीं होता है? हेपेटाइटिस ए है, खसरा है, हैजा है, या टाइफाइड है? जो 40 है उसका उत्तर हो जाएगा बी, यानी कि खसरा। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल जनित नहीं है? तो खसरा जो है जल जनित रोग नहीं है, बाकी जो है सभी जो है जल से होने वाले, जो दूषित जल है उससे होने वाले रोग है। खसरा जो है जल जनित बीमारी नहीं है। जल जनित बीमारी में डायरिया है, कब्ज है, अपच है, पीलिया है, लीवर में संक्रमण, मलेरिया, उल्टी दस्त आदि है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 41 पे आते हैं। इनमें से कौन सा बीमारी विषाणु जनित होती है? कौन सी बीमारी है जो कि विषाणु से होता है? खसरा है, तपेदिक है, टाइफाइड है, या डिप्थीरिया है? तो 41 का उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ए, यानी कि खसरा। खसरा किससे है? विषाणु से है, अभी इसको पढ़ चुके हैं। खसरा तथा जलतांक यानी कि रेबीज
विषाणु जनित रोग है। रोहिणी यानी कि डिप्थीरिया जो है जीवाणु जनित रोग है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ए यानी कि विषाणु जनित रोग कौन है ऑप्शन में दिया हुआ, तो ये खसरा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 42 पे आते हैं। कौन से जीव संक्रामक रोग के कारक होते हैं? जो कौन से जीव हैं जो संक्रामक रोग के कारक होते हैं? प्रोटोजोआ, विषाणु, कृमि, ये इनमें से सभी। ठीक है, जो 42 है उसका उत्तर हो जाएगा 42 का सी। ठीक है, तो विषाणु जो है जीव संक्रामक रोग के कारण होते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 43 पे आते हैं। मिठाई पर बैठी मक्खियों को दूर भगाकर एक लड़की मिठाई को खा लेती है। ठीक है, मिठाई पर बैठी मक्खी को दूर भगाकर एक लड़की मिठाई को खा लेती है। इस वजह से वह किस रोग से शिकार हुई है? 43 का, तो 43 का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन देख लीजिए, कैंसर है, हैजा है, डिप्थीरिया है, क्षय रोग है। तो 43 का उत्तर हो जाएगा बी यानी कि हैजा। ठीक है, वो हैजा से ग्रसित हो सकती है। देखिए, हैजा विब्रियो कॉलेरी नामक एक जीवाणु के द्वारा होता है। किससे होता है? विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु से होता है, जो प्रदूषित स्थानों पर रहने वाली मक्खियों द्वारा फैलता है। ठीक है, इसमें जल की कमी हो जाता है तथा रक्त संचार धीमा पड़ जाता है। हैजा में क्या होता है? जल की कमी हो जाती है और रक्त संचार धीमा पड़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 44 पे आते हैं। ट्रिपल वैक्सीन यानी कि टीका नवजात शिशु को निम्न में से किस रोग के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है? जो ट्रिपल वैक्सीन टीका है नवजात शिशु को निम्न में से किस रोग के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है? काली खांसी, टिटनेस, खसरा, काली खांसी, टिटनेस, डिप्थीरिया सचेचक, टिटनेस, टाइफाइड तथा हेपेटाइटिस। तो 44 का उत्तर हो जाएगा बी यानी कि काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया। ठीक है, जो डीपीटी का टीका है, ठीक है, भारत सरकार द्वारा जारी अनिवार्य टीकों की सूची में सम्मिलित है। जो डीपीटी का टीका है ये अनिवार्य सूची में आता है, भारत सरकार के जो वही सूची है उसमें। टीका 6 महीने से कम उम्र के शिशु को लगाया जाता है। यह टीका शिशु के 3 जानलेवा बीमारियों से बचने के लिए दिया जाता है, जैसे डिप्थीरिया हो गया, परटूसिस हो गया, वही काली खांसी, और टिटनेस हो गया। परटूसिस को काली खांसी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 45 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग ट्रिपल एंटीजन द्वारा प्रतिरक्षित नहीं है? ट्रिपल एंटीजन द्वारा कौन सा प्रतिरक्षित नहीं है? आंत ज्वर, डिप्थीरिया, टिटनेस या काली खांसी। जो 45 है उसका उत्तर हो जाएगा ए यानी कि आंत ज्वर। आंत ज्वर रोग ट्रिपल एंटीजन द्वारा प्रतिरक्षित नहीं है, बाकी सब हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 46 पे आते हैं। टाइफाइड और टीबी किस प्रकार के रोग हैं? जीवाणुक हैं, विषाणु जनित है, प्रोटोजोआ है या कवकीय हैं? तो 46 का जो उत्तर हो जाएगा ए यानी कि ये टाइफाइड और जो है टीबी ये बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं। तो इसको देख लेते हैं अच्छे से। ठीक है, इतना प्रैक्टिस हो जाएगा आपको कि कोई क्वेश्चन बचेगा ही नहीं, और जो भी बहनें जुड़ी हैं वो एकदम गारंटी है कि उनका सिलेक्शन होगा ही होगा। और एक और बात है कि आप लोग थोड़ा सा चैनल को शेयर करते रहिए, सपोर्ट करिए, थोड़ा सा सब्सक्राइब करते रहिए। ठीक है, बस इतना ही आपसे वो है मतलब कि निवेदन है। बाकी तो सब कुछ फ्री में चल रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पे। टाइफाइड और टीबी जीवाणु जनित रोग है। टाइफाइड क्या है? इससे आंत की बुखार के नाम से भी जाना जाता है। टाइफाइड को आंत की बुखार के नाम से जाना जाता है। क्यों? टाइफाइड में आंत ही संक्रमित होता है। यह जो है साल्मोनेला टाइफोसोमा नामक जीवाणु से होता है। यह रोग पानी की गंदगी से फैलता है। किससे फैलता है? पानी की गंदगी से फैलता है। इस रोग को जो है मोतिझा मियादी बुखार भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मोतिझा या मियादी बुखार भी कहते हैं। इसके उपचार हेतु क्लोरोमाइसिटिन एंटीबायोटिन लेना चाहिए। ठीक है, इसके उपचार में क्या लेना चाहिए? क्लोरोमाइसिटिन एंटीबायोटिन लेना चाहिए। क्षय रोग को देख लेते हैं। यह एक संक्रामक रोग है जो कि माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से होता है। किससे होता है? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से होता है। इस रोग को यक्ष्मा या कर्क रोग भी कहते हैं। यक्ष्मा कहते हैं, कर्क भी कहते हैं। नाम सब याद रखिएगा क्योंकि किसी टर्म्स में रख के पूछ लिया जा सकता है। सन 1882 में जर्मनी के वैज्ञानिक थे रॉबर्ट कोच ने टीबी जीवाणु की खोज की। यह जीवाणु मुंह से थूकते समय या चूमने से भी प्रसारित होता है। किसी बच्चे को चूम लिया, ठीक है, तो इससे प्रसारित हो जाता है, तो ये ध्यान रखना है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन संख्या 47 पे। किस प्रकार
का रोगजनक जल जनित रोग टाइफाइड बुखार का कारण बनता है। ठीक है, किस प्रकार का रोगजनक जल जनित रोग टाइफाइड कारण बनता है? शैवालीय, परजीवी, प्रोटोजोआ या बैक्टीरिया। ठीक है, कहने का मतलब कि टाइफाइड जो है किससे होता है, तो अभी तो पढ़ चुके हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा डी यानी कि बैक्टीरिया से। ठीक है, अगर जल में क्या है, बैक्टीरिया है, तो जो है टाइफाइड होने के चांस बन जाते हैं। टाइफाइड जिसे आंत का बुखार भी के नाम से भी जानते हैं, यह सोलोमोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है। किससे होता है? सोलोमोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है। यह रोग पानी की गंदगी से फैलता है। प्रोटोजोआ जो है जनित रोग है मलेरिया, जो प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है मलेरिया है, कालाजार है, पायरिया है, अमीबियासिस है, कवक है, और जो कवक से होने वाला रोग है कौन सा है? एथलीट फुट है, खाज है, दाद है, ये कवक से होते हैं। परजीवी जनित रोग जो है वो टाइटेनिसिस है और इसके रियसिस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। किस प्रकार का रोगजनक जल जनित रोग है हैजा का कारण बनता है? ठीक है, इसको देख लेते हैं। तो मतलब जल जो है अगर किससे इन्फेक्टेड है तो हैजा क्रिएट कर सकता है, शैवाल से, बैक्टीरिया से, या प्रोटोजोआ से, या वायरल से। ठीक है, तो 48 का उत्तर हो जाएगा बी यानी कि बैक्टीरिया से। ठीक है, अब देख लेते हैं इसको। हैजा जो है वाइब्रो कलेरी विब्रियो कलेरी नामक जीवाणु के कारण होता है। ठीक है, हैजा वाइब्रियो कलेरी या विब्रियो कलेरी नामक जीवाणु से होता है और मक्खियों द्वारा फैलता है। इस बीमारी के कारण जो है रोगी के शरीर में जल की कमी हो जाती है। क्या होती है? इसमें जल की कमी हो जाती है, निर्जलीकरण होता है तथा उस रक्त की संचार धीमा पड़ जाता है। उल्टी दस्त के साथ जो है शरीर का सारा जल निकल आता है, जिसके कारण जो है प्यास बहुत बढ़ जाती है। उपचार हैजे का टीका लगवाना चाहिए, पानी को उबाल कर पीना चाहिए। ठीक है, और प्रश्न संख्या 49 पे आते हैं। किस प्रकार का रोगजनक जल जनित रोग ई कोलाई संक्रमण का कारण बनता है? तो प्रोटोजोआ, परजीवी, या बैक्टीरियल, या वायरल। तो 49 का उत्तर हो जाएगा सी यानी कि बैक्टीरियल। ठीक है, जो बैक्टीरियल रोगजनक जल जनित रोग है ई कोलाई जल संक्रमण का एक कारक है। यह जल को संक्रमित कर देता है। यह मनुष्य के आंत में सहजीवी के रूप में रहता है और यह मनुष्य से भोजन प्राप्त करता है और बदले में उन्हें विटामिन देता है और हानिकारक जीवाणु को नष्ट भी करता है। ठीक है, यह तो ये बैक्टीरियल है ई कोलाई वाला संक्रमण। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न संख्या 50 पर। लेप्टोस्पाइरोसिस एक रोग है जो निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? लेप्टोस्पाइरोसिस जो रोग किसके कारण होता है? विषाणु से होता है, कवक से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, या इनमें से कोई नहीं है? इससे होता है। जो 50 है इसका उत्तर हो जाएगा डी यानी कि इनमें से कोई भी नहीं है। लेप्टोस्पाइरोसिस रोग जो होता है एक जीवाणु जनित रोग है। ठीक है, जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया से होता है। लेप्टोसिस जो है इंट्रोगन्स लेप्टोसिस नामक जीवाणु से उत्पन्न होता है। यह रोग इन जीवाणुओं से संक्रमित पशुओं के दूषित यूरिन मूत्र से फैलता है। किससे होता है? यह रोग जो है इन जीवाणुओं से संक्रमित जो भी पशु होता है उनके दूषित मूत्र से यह फैलता है। इसका घातक दुष्प्रभाव किडनी या यकृत पर पड़ता है। ठीक है, मतलब कि किडनी को प्रभावित करने वाला ये रोग है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 51 पे आते हैं। अगर कचरा पीने के पानी में मिल जाता है तो कौन सा बीमारी फैलेगी? अगर कचरा है और पीने के पानी में मिल जाए तो कौन सा बीमारी फैलेगी? स्कर्वी फैलेगा, टाइफाइड, मलेरिया, या एनीमिया। ठीक है, बताइए कौन सा फैलेगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा काउंट का बी यानी कि टाइफाइड फैलेगा। तो देख लीजिए, कचरा युक्त दूषित जल के सेवन से टाइफाइड नामक बीमारी फैलता है। सोलोमोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से होने वाला यह रोग आंत ज्वर, आंत की बुखार के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, आंत ज्वर किसे कहते हैं, आंत का बुखार किसे कहते हैं? तो टाइफाइड कहते हैं, जान लीजिएगा। इस रोग में रोगी के प्लीहा और आंत की योजना ग्रंथियां बढ़ जाती हैं, जिससे रोगी को तेज बुखार के साथ साथ सिर दर्द भी रहता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 52 पे आते हैं। किस प्रकार का रोगाणु जो है जल जनित बीमारी सोलोमोनेलियासिस का कारक है? ठीक है, किस प्रकार का रोगाणु जो है जल जनित बीमारी सोलोमोनेलियासिस का कारक है? शैवालिया, परजीवी, बैक्टीरिया, वायरल। जो 52 है इसका उत्तर हो जाएगा सी यानी कि बैक्टीरिया। ठीक है, जो सोलोमोनेलियासिस बीमारी है यह जो जल जनित जीवाणु माने कि बैक्टीरियल बीमारी है। और सोलोमोनेलियासिस जो होता है खाद्य संदूषण
बीमारी है। इसका कारक जो है सल्मोनेला इंटेरिका बैक्टीरियम, सल्मोनेला इंटेरिका बैक्टीरियम नामक जीवाणु से होता है। इसका प्रमुख लक्षण जो है दस्त है, बुखार है, पेट में ऐंठन है शामिल है। संक्रमण के 12 से 17 घंटों के बाद में विकसित होता है और बीमारी आमतौर पर 4 से 7 दिनों तक होती है। ठीक है, कौन सा बीमारी? सल्मोनेलिसिस। किससे होता है? तो बैक्टीरिया से होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 53 पे आते हैं। कौन सा बैक्टीरिया निमोनिया रोग को का कारण है? कौन सा बैक्टीरिया जो है वो निमोनिया रोग का कारण है? बेसिल ककाई स्प्रिली या विब्रियो। ठीक है, जो निमोनिया है उसको किसका कारण होगा? तो उसका उत्तर हो जाएगा 53 का हो जाएगा बी, यानी कि ककाई। ठीक है, तो निमोनिया जो है ये भी किससे होने वाला है? जीवाणु से नहीं, बैक्टीरिया से होने वाला संक्रामक रोग है। यह डिप्लोकोकस निमोनिया नामक जीवाणु से संक्रामक होता है। इस रोग में पीड़ित व्यक्ति के फेफड़ों में सूजन आ जाता है, फेफड़ों में क्या आता है? सूजन आ जाता है, तथा कभी कभी फेफड़ों में पानी भी भर जाता है। सांस लेने में कठिनाई का अनुभव होता है। बड़ों की अपेक्षा छोटे बच्चों में इस रोग के होने की संभावना ज़्यादा होती है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति को ठंड से बचकर रहना पड़ता है। ठीक है, जो भी निमोनिया के लोग हैं उनको ठंड से बचकर रहना चाहिए। ठीक है, और क्योंकि ठंड में बड़ा जोर पकड़ता है, ये फेफड़े को संक्रमित करता है, फेफड़े में सूजन पैदा कर देता है, कभी कभी पानी भी भर जाता है। क्वेश्चन संख्या 54 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल प्रदूषण से होता है? बताइए, जल प्रदूषण से कौन सा रोग होता है? हैजा टाइफाइड दोनों, या ना हैजा ना टाइफाइड? बताइए। तो 54 जो है उसका उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि हैजा और टाइफाइड दोनों जो है प्रदूषित जल से होने वाला बीमारी है ये। तो हैजा यानी कलरा, टाइफाइड दोनों जो है जल प्रदूषण से फैलने वाला रोग है। हैजा का कारक जो है विब्रियो कैलोरी नामक जीवाणु से होता है, जबकि टाइफाइड का कारक जो है सोलोमोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से होता है। किससे होता है? टाइफाइड सोलोमोनेला टाइफोसा से होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 55 पे आते हैं। श्वेत प्लेग को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, जो श्वेत प्लेग है आमतौर पर इसको किस नाम से जानते हैं? टाइफाइड से, मलेरिया से, क्षय रोग से, या प्लेग से? तो 55 का उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि क्षय रोग के नाम से जानते हैं श्वेत प्लेग को। जो श्वेत प्लेग होता है आमतौर पर क्षय रोग के नाम से जाना जाता है। यह माइक्रोबैक्टीरियम, आमतौर पर माइक्रोबैक्टीरियम तपेदिक के कारण होता है। किसके कारण होता है? तपेदिक कारण, वही टीबी। माइक्रोबैक्टीरियम तपेदिक रॉबर्ट कोच द्वारा 24 जून 1882 में पहचाना गया था। इस खोज के लिए उन्हें सन 1905 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है डीपीटी का टीका जो है निम्नलिखित में से किस प्रकार का होता है? तो प्रति विषाणु टीका होता है, कि प्रति प्रोटोजोअक टीका होता है, कि प्रति रिकेट्साइल टीका होता है, कि ये संयुक्त टीका होता है? तो जो 56 है उसका उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि ये एक संयुक्त टीका होता है। ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्न पूछने के चांस बनते हैं। तो डीपीटी का टीका होता है जिसमें ट्रिपल एंटीजन के नाम से भी पुकारा जाता है। डीपीटी का टीका जो है 3 संक्रामक बीमारियों यथा जैसे डिप्थीरिया हो गया, पर्टूसिस यानी काली खांसी हो गया, टिटनेस जैसे संक्रामक बीमारियों के रोकथाम के लिए दिया जाता है। तो यह क्या है? एक संयुक्त टीका है, डीपीटी का टीका। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 57 पे आते हैं। विल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? जो विल्स रोग होता है उसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है? लीवर होता है, फेफड़ा होता है, हृदय होता है, या किडनी होता है? ठीक है, तो जो 57 का उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि किडनी प्रभावित होता है विल्स रोग में। देखिए, अच्छे अच्छे प्रश्नों का कलेक्शन है यहाँ पे, और इसको जो है ध्यान से आप लोग पढ़ लीजिएगा। विल्स रोग जो है बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। यह लेप्टोस्पिरा नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। यह रोग जो है प्रायः जानवरों के मूत्र, मांस और खून के संपर्क में आने से फैलता है। इस रोग में किडनी पर प्रभाव पड़ता है तथा भारत में इस रोग के लक्षण 5000 मामले प्रतिवर्ष सामने आते हैं। किसके? विल्स रोग के। ठीक है, जो किसको प्रभावित करता है? किडनी को प्रभावित करता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन संख्या 58 पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायु द्वारा नहीं फैलता? कौन सा इसमें से जो वायु द्वारा नहीं फैलता, बाकी वायु द्वारा फैलते हैं? खांसी, जुकाम, निमोनिया, क्षय रोग, या हैजा? तो 58 हो जाएगा, उसका उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि हैजा जो है वो वायु द्वारा नहीं फैलता है, बाकी सब जो है खांसी, जुकाम, निमोनिया, क्षय रोग, सब फैलने वाले हैं हवा में ही। ठीक है, तो खांसी, जुकाम हो गया, निमोनिया हो गया, क्षय रोग यानी कि टीबी हो गया, वायु द्वारा फैलते हैं, जबकि हैजा जल द्वारा, खाद्य पदार्थों तथा मक्खियों द्वारा फैलता है। इस रोग का कारक जो है विब्रियो कैलोरी नामक जीवाणु है। उल्टी और दस्त के इस रोग में विशिष्ट लक्षण है, पानी का कमी हो जाता है इसमें। ठीक है,
क्वेश्चन संख्या 59 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? कौन सा रोग है जो जीवाणु के कारण, बैक्टीरिया के कारण होता है? क्षय रोग है, खांसी जुकाम है, एड्स है, या डेंगू बुखार है? तो 59 का उत्तर हो जाएगा ए यानी कि क्षय रोग। ठीक है, तो जीवाणु द्वारा होने वाला रोग है वो कौन है? क्षय रोग है, हैजा है, डिप्थीरिया है, कोढ़ है, टिटेनस है, टाइफाइड है, प्लेग है, काली खांसी है, निमोनिया है, सिफिलिस है, सुजाक है। विषाणु से कौन होता है? एड्स होता है, डेंगू बुखार होता है, छोटी माता होती है, खसरा होता है, रेबीज होता है, चेचक, पोलियो, इन्फ्लुएंजा, ट्रेकोमा, हेपेटाइटिस और जननांग हर्पिस आदि होता है। ये सब विषाणु से होता है। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए यानी कि जीवाणु द्वारा होने वाला रोग है वो कौन सा है? क्षय रोग यानी कि टीबी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न पे। कृपया करके चैनल को बहुत सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। ठीक है, बैसाइल कैलमेट गुएरिन बैसिल, जिसे बीसीजी वैक्सीन कहा जाता है, क्या कहते हैं? बीसीजी वैक्सीन भी कहते हैं, निम्नलिखित में से किस बीमारी को रोकने के लिए लगाया जाता है? ठीक है, तो वो इसको, इन सब ऐसे प्रश्नों को तो हम लोग 1000 बार कर चुके हैं। पोलियो, तपेदिक, आंत ज्वर या पीलिया? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी यानी कि तपेदिक को। ठीक है, तपेदिक यानी कि ट्यूबरक्लोसिस, टीबी, क्षय रोग का एक क्या है, या इसको यक्षमा भी कहते हैं। माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया से फैलने वाला संक्रामक रोग है। यह सामान्य तौर पर फेफड़ों को प्रभावित करता है। इसमें जो है इसमें बचाव के लिए बच्चों में बेसाइल कैलमेट गुएरिन यानी कि बीसीजी का, बेसाइल कैलमेट गुएरिन, इसका फुल फॉर्म भी याद कर लीजिएगा, टीका लगाया जाता है। बिलिसिन तपेदिक रोग की नई दवा है। ठीक है, बिलिसिन क्या है? तपेदिक रोग की नई दवा है। कृपया करके बंधु चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, बने रहिए हमारे साथ। आज का सेशन होता है समाप्त। नमस्कार, जय हिंद।